दुनिया के 3 सबसे फास्टेस्ट बाइक्स बताऊंगा जो आज से पहले तुमने कभी नहीं देखा होगा, और आखिरी वाला देखकर तुम्हारा रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। कभी नहीं देखा होगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर तुम बॉय हो तो वीडियो को लाइक करो, और अगर तुम गर्ल हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, और अगर तुमने कुछ नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा। तुम कुछ और हो तो जल्दी करो। पर एक पे आते हैं ये वाला बाइक। इस बाइक में बैठ के तुम हवा से बातें कर सकते हो, और इतना ये इतना फास्ट है कि कहीं तुम्हें उड़ा के ना ले जाए। नंबर 2 पे आते हैं ये वाला बाइक। हाँ, ये कोई कार नहीं है बल्कि एक सुपर बाइक है जो दुनिया के सबसे फास्टेस्ट बाइक की लिस्ट में आता है, और ये 1 सेकंड में 0 से 100 की स्पीड जा सकती है। नंबर 3 और आखिरी में आते हैं इन सब का बाप, जो कि ड्यूल फीचर के साथ आता है, और ये जमीन हवा दोनों जगह चल सकती है। दुनिया के फास्टेस्ट बाइक की लिस्ट में टॉप 1 पे आता है।